हेलो दोस्तों, रंगों के माध्यम से सरल उपचार में आपका स्वागत है। और अगर आपको सूखी खांसी हो रही है, ड्राई कफ जिसको बोलते हैं, और खांसी रात को ज़्यादा होती है, तो आपके लिए आज एक ट्रीटमेंट लेके आई हूँ मैं। ये ब्लैक कलर है, ये सिंपल वाला बच्चे जो ड्राइंग बुक में करते हैं वही है। तो ब्लैक कलर ले लेना है आपको, और इसे लेफ्ट थंब में नीचे वाले जोड़ पे पूरे ऐसे गोल गोल आपको कलर कर देना है। और ये वाला ऊपर वाला जो जॉइंट है वहाँ पर भी आपको ऐसे काला कलर गोल लगा देना है। तो ये सिंपल सा उपचार है दोस्तों। आपको लेफ्ट हैंड में थंब पे ऐसे ब्लैक कलर लगा देना है, और इसको 8 से 10 घंटे लगा के रखिए। रात को भी आप जब सोने जाए तब लगा के सो जाइए। तो दोस्तों, आपको जब तक ठीक नहीं होता है आप ये लगा के रखिएगा। और ट्रीटमेंट आपको कैसी लगी, इससे आपको क्या फ़ायदा हुआ, ये ज़रूर बताइएगा। और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। और आपको जो फ़ायदा होता है आप अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड सर्कल में भी आप इसका फ़ायदा करवा सकते हो। तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों। थैंक यू।